बैंड्रा के गरीब नगर में चलते ये बुलडोजर सिर्फ इलीगल कंस्ट्रक्शन पे नहीं चल रहे, यहाँ धर्म और कोर्ट का थप्पा लगाकर पूरी एक सुन्नी मस्जिद को तोड़ दिया गया। बिना सोचे समझे 3 सुन्नी मस्जिद पर सरकारी पीला पंजा चला दिया गया और जब आम जनता का गुस्सा फटा तो उन पे लाठियां चला दी गई। अरे शर्म आनी चाहिए इन नेताओं को, जब वोट मांगना होता है तो उन्हीं लोगों के पास जाके और वोट लेने के बाद उन्हीं का घर उजाड़ देते हैं। होम मिनिस्ट्री के कहने पर लोगों ने उनको मार मार के उनका खून निकाल दिया, लेकिन जब उनको रीसेटलमेंट देनी थी तब इनको लकवा मार गया था। एक तरफ स्टेट गवर्नमेंट तमाशा देखती है, दूसरी तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट भी तमाशा देखती है, तीसरी तरफ सेंट्रल रेलवे मंत्रालय एक तरफ इंसानियत और उनकी आस्था पे दोनों पे बुलडोजर चला देती है।